से आप सब। आज मैं साउंड टेस्ट करने वाला हूँ सोनी का D9, एक 2.1 मल्टीमीडिया स्पीकर जो अभी तो मार्केट में अवेलेबल नहीं है। अभी तो आपको मिलेगा D20 और D40। तो D20 जो है लगभग इसकी तरह इस मॉडल का स्पेसिफिकेशन है कि 60 वाट RMS है। इसका जो सबवूफर है वो 30 RMS का आता है और जो सैटेलाइट है 15-15 करके आता है। तो इस मॉडल में जो मुझे एक चीज़ जो ज़्यादा अच्छा लगता है D20 के हिसाब से उसमें तो है इसमें आपको बैस और स्टेबल कंट्रोल मिलता है। ठीक है, तो और आपको इधर 2 इनपुट, मैंने इसको इधर ब्लूटूथ तो नहीं मिलता है तो मैंने एक एक्स्ट्रा चिप वाला जो ब्लूटूथ है वो लगा है। तो अगर थोड़ा साउंड ख़राब आता है तो इसका इसका थोड़ा इशू है, तो थोड़ा साउंड ख़राब आ सकता है। तो अभी इसका साउंड देखते हैं कैसा है। तो कॉपीराइट इशू के लिए मैं हिंदी गाना प्ले नहीं कर पाऊँगा दोस्तों, तो इसके लिए माफ़ कर देना। तो मैं इसको साउंड टेस्ट करता हूँ। इसका मैंने मोबाइल का फुल वॉल्यूम लगा रखा है और इसका भी अभी फुल लगाता हूँ। साउंड थोड़ा और बढ़ता है, लेकिन इसका जो ब्लूटूथ है, जो चीप ब्लूटूथ है, उसके लिए थोड़ा साउंड ज़्यादा नहीं बढ़ रहा है। साउंड आप और भी बढ़ा सकते हैं। और एक कंप्यूटर स्पीकर है तो कंप्यूटर से भी वॉल्यूम बढ़ता है। मैं पहले तो ब्लूटूथ से कनेक्ट करता हूँ, उसके बाद आपको मोबाइल से सुनाऊंगा। मैंने बैस को और ट्रेवल को फुल में रखा है। मेरा जो फ्लोर है वो मतलब अभी पता चला, मैं तो फ्लोर में बैठा हूँ तो अभी पता चल रहा है जो फ्लोर जो है ना थोड़ा शेक कर रहा है, तो इसे कहते हैं फ्लोर शेकी बैस।
दोस्तों, इसका साउंड मैं अभी लगभग 4 या 5 साल से सुन रहा हूँ। तो कभी भी मुझे इसका जो बेस है कभी लो नहीं लगा। इसका साउंड पहले जैसा था अभी भी ऐसा है। सॉरी दोस्तों, तो मेरा ब्लूटूथ जो डिवाइस है उसमें थोड़ा प्रॉब्लम है, इसके लिए थोड़ा स्पीकर में प्रॉब्लम आ रहा है। लेकिन इस स्पीकर में कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो डिवाइस का साउंड है। तो 60 RMS के हिसाब से इसका साउंड बहुत अच्छा है। पहले तक जब मैं ख़रीदा था इसका प्राइस मुझे पड़ा था लगभग 4 या 4,500 रुपये के अंदर। मेरे ख्याल से 4450 ऐसा कुछ पड़ा था। तो अभी तो D20 मिल रहा है, तो उसका प्राइस लगभग 7,000 है। और इसका साउंड भी लगभग इसकी तरह का ही है, एक ही RMS है। और उधर सिर्फ बेस कंट्रोल और ट्रेवल कंट्रोल नहीं मिलता है, लेकिन साउंड ऐसा ही है। तो अगर आप ऑफ़र में ख़रीदेंगे तो उसका प्राइस लगभग अभी तो 7,500 है, उससे लगभग 10 to 20% घट जाएगा। तो मेरे ख्याल से अगर आपका बजट 6 से 7 हज़ार है, आप बिना आँख बंद किए आप सोनी को ऊपर जा सकते हैं। कि इसका जो बेस है वो वाकई कमाल का है। ठीक है, अगर आपका लो बजट है तो आप FND की तरफ जा सकते हैं। लेकिन मैं अगर बजट इतना है तो मैं मतलब इसका जो साउंड जो क्लियरिटी है वो भी काफ़ी अच्छा है। और अगर आप थोड़ा पार्टी करने का आपका कोई प्लान है, तो इरादा है, तो आप पार्टी भी कर सकते हैं। तो आप कमेंट में बोल सकते हैं कि क्या आपको इसका साउंड कैसा लगा। फिलहाल के दोस्तों देखने के लिए धन्यवाद।